अपरजीता को बहुत नाम से जाना जाता है जैसे अपरजीता, ब्लू पी, एसियन, पीजियन, विंग्स, फ्लावर अपरजीता से ब्लू टी बनाया जाता है ब्लू टी थाइलेंड और भियत नाम में एक बहुत पॉपुलर ड्रिंक है इसकी सब्चे आच्ची बात है कि ये कैफिन फ्री है और एंटी अक्सिजन से भॉरपुर है तो हम कुछ देखिए मेरा गार्डेन से अपरजीता फ्लावर हर्वेस्ट कर रहे है अपरजीता एक डीटॉक्स ड्रिंक है ये हमारे ब्रेन को एनरजी देता है जिससे आप पूरा दीन स्ट्रेस फ्री और खुश रहते हैं ब्लू टी वेट लॉस में मदद करता है ये कोलेस्टरल को कम करता है तो देखिए कितना अच्छा अच्छा फ्लावर दिखे मेरा गार्डेन में तो आप लोग्साइब गार्डेन में ऐसा फ्लावर होगा तो भेक मत दिजेए यह harvest करके राख दीजे, dry करके राख दीजे, dry करके तो आप यह 3-4 माइना यूज़ कर सकते हैं और ऐसे तोड़के आप freeze में भी राख सकते हैं, तो बहुत दिन ठीक रहेगा देखिए, धेर सारा flower हम harvest किया, मेरा garden से कितना अच्छा लग रहे हैं अपरजीता को हम अच्छा से wash कर लिया, और यह blue tea बानाने के लिए हमको चाहिए, lemon चाहिए और honey और sugar शुगर आपका जोरुरत है तो यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो honey से यह काम चला जाएगा और पानी चाहिए फर्स्ट एक पैन लिजे, पैन में जितना जोरुरत उतना पानी डालके अच्छा से बाइल कर लिजे यह जो फ्लावर का लास्ट पार्ट ग्रीन पाठाना इसको फेक दीजे इसका क्या benefit है एक चकली मुझे पाता नहीं है तो हम जोरुरत जितना फ्लावर क्लीन कर लिया तो चुलिए टी बानाने पानी गरम हो गया और थोड़ा बॉयल करेंगे पानी गरम हो गया अभी हम गैस बंद कर देंगे और फ्लावर को अभी इसमें डाल देंगे फिर पांस से साथ मिनिट हम कवर करके राग देंगे पांस से साथ मिनिट हम कवर करके राग दिया और देखी मेरा फ्लावर कालार छोड़ दिया कालार भी चेंज हो गया हम एही पर हानी एट करेंगे हानी जितना जोड़त है उतना लीजिए ब्लू टी एंटी एजिंग के लिए बहुत अच्छा है यह डायबेटीस को भी कांट्रोल करता है और ज्यादा टेस्टी बानाने के लिए हम थोड़ा से शुगार एट करेंगे पो जोड़ी शुगार एट करना नहीं चाता है तो छोड़ दीजे और हमको चाहिए लेमोन जूस चाहिए तो हम एही पर आधा लेमोन यूस करेंगे ब्लू टी हमारे स्केल्प को हिल्दी रखते हैं और बालों को साइनी और ब्लॉसी बनाता है तो अभी हम ब्लू टी को चाहन लेंगे कि इसका कालर देखिए कितना शुंदर देखिए कालर तो इसमें अभी हम लेमोन जूस एक करेंगे और देखिए कालर इसको पूरा चेंज हो जाएगा कि रखते हैं और देखिए और देखिए कि पूरा को जाएगा याएगा कि आएगा कालर देखिए झाल झाल